आखिर एक मेल ऑक्टोपस की क्या मजबूरी होती है कि उसे अपना प्राइवेट पार्ट काटना पड़ता है। दरअसल इसका कारण यह है कि ऑक्टोपस का बहुत ही छोटा होता है शरीर का आकार फीमेल की तुलना में, इसलिए अक्सर फीमेल मीटिंग के बाद मेल को जिंदा ही खा जाती है। और इन खतरनाक फीमेल से बचने के लिए मेल्स अपने हेक्टोकोटाइलस, जो कि प्राइवेट पार्ट की तरह काम करता है, उसे काट के फीमेल के पास फेंक देते हैं ताकि जब फीमेल को करना है वो खुद ही कर ले और मेल वहाँ से जान बचा के भाग जाए। जब लोग भेड़ों के झुंड को बाहर से चरा कर लाते हैं तो वो धूल मिट्टी के कारण गंदी हो जाती है। इसे लोग इस तरह से लाइन में लगाकर भेड़ों को बारी बारी से पानी के टब में नहलाते हैं, जिससे सारी धूल मिट्टी निकल जाती है और फिर रात में इन्हें खाना डाल दिया जाता है, जिससे ये भेड़ ज्यादा दूध देती है और स्वस्थ रहती है।